दोस्तों, आज बात करते हैं खांसी जुकाम बुखार के बारे में। ये खांसी जुकाम बुखार जो होता है वो अधिकांशतः वायरस के संक्रमण से होता है और इसके संक्रमण की अवधि जो है वो 7 दिनों की रहती है। 7 दिन के अंतर्गत आप दवाई लेंगे या नहीं लेंगे, 7 दिनों में ये अपने आप सही हो जाता है। दवा लेने का फ़ायदा ये होता है कि आपको बुखार नहीं आएगा, हाथ पैरों में टूटन नहीं होगी और आगे इन्फेक्शन के चांस बढ़ने के आसार कम हो जाते हैं। सामान्य खांसी जुकाम बुखार के लिए होम्योपैथिक दवाएं बहुत अच्छा काम करती हैं, जिनमें से कुछ दवाओं के नाम हैं जेलसीमियम, बेलाडोना, एकोनाइट। ये दवाएं आप चिकित्सक की देखरेख में ही लें, क्योंकि होम्योपैथिक दवाएं